एक गांव में एक किसान रहता था जिसके पास एक अनोखी मुर्गी थी। एक दिन वो मुर्गी किसान को अपने कंधों पर बैठाकर खेत ले जाती है। खेत में पहुंचते ही मुर्गी एक बहुत बड़ा अंडा देती है। अंडे से एक छोटा सा प्यारा चूजा बाहर निकलता है। सब लोग खुश हो जाते हैं, लेकिन अचानक मुर्गी रोने लगती है। किसान पूछता है कि वो क्यों रो रही है। मुर्गी कहती है, मैंने इतना बड़ा चमत्कार किया, फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।